परिस्थितियां भी देखी, क्या लग रहा है? मैं छिंदवाड़ा गया, वहाँ जो भयावहता थी वो सबने देखी, मीडिया ने बताया। जो बच्चे बच गए हैं जिनका इलाज चल रहा है नागपुर में, वहाँ भी मैं गया। बहुत बहुत असंवेदनशील सरकार है हमारी। वहाँ नागपुर में बच्चों को सही इलाज मिले, इसका कोई ईमानदार प्रयास सरकार ने अभी भी नहीं किया है। मैंने माता पिता से बात की, कोई आर्थिक सहायता नहीं दी है। मैंने डॉक्टरों से बात की कि कोई सरकार का नुमाइंदा आया है, कोई नहीं गया है। तो ये मैसेज है कि ये सरकार बच्चों की जान भी लेना चाहती है, सिस्टम बच्चों की जान भी लेना चाहता है और अपना धर्म की अदायगी भी नहीं करना चाहता। मुख्यमंत्री जी अपने चेहरे पे जो कालिक लगी, जो सरकार के चेहरे पे कालिक लगी, वो पोंछना चाहते हैं सिर्फ दौरा बना के, मीडिया का मैनेजमेंट करके, हेडलाइन बना के, अखबार में फोटो लगवा कर। ईमानदार प्रयास तब होता जब बच्चे जो बचे हैं उनके लिए कुछ सार्थक प्रयास होते। दिल्ली भेजा जाता, एम्स भेजा जाता, कोई अत्यधिक आधुनिक व्यवस्था में उनको जान बचाने के प्रयास करने पड़ते हैं, वो कोई प्रयास नहीं हुआ। दूसरा, जो सरकार का प्रभारी मंत्री वो गया ही नहीं वहाँ, जो स्वास्थ्य मंत्री गया ही नहीं वहाँ, मुख्यमंत्री 8 दिन में गए, पीएस पे कोई कार्रवाई नहीं, स्वास्थ्य कमिश्नर पे कोई कार्रवाई नहीं, ड्रग कंट्रोलर पे। तो इनके इस्तीफे लो, इनको जेल भेजो, तब तो पता चलेगा कि 25 बच्चों की मौत का कोई इनको जिम्मेवार है। आप बोल रहे हैं कि सीएम बोल रहा है, छोटी बात कर रहे हैं। ये मुख्यमंत्री को पता होना चाहिए कि बच्चों की जान बचाने के प्रयास को या इसके लिए लड़ने को छोटा बात वो समझते हैं तो 100 बार छोटी बात करेंगे।